आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T3 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन कर लेना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर आपको ये सिस्टम ऐप जो लिखा हुआ है इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में नीचे आकर ये एंड्रॉइड सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने डेटा ज़ीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है, सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं है। पहले इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। नीचे आपको इस सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या इस तरीके का ये डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो छोटा-सा माइक होता है ना, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है। तो ध्यान रखना है, माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन का जो डेटा है ना, उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये 2 काम पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?